मिस्टर विजय जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। विजय जी प्लीज पिक अप द कॉल। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है।